बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम तमाम दोस्तों को अब्बासी इलेक्ट्रिक में खुशामदीद। जो आज हम आपको सिखाने वाले हैं वो रिवर्स और फॉरवर्ड स्टार्टर के बारे में, कि उनको कैसे तैयार किया जाता है और किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है, वो सारा आज डिटेल में आपको बताऊंगा। चलो काम शुरू करते हैं। सब हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो एक ये NC पॉइंट है, ये इमरजेंसी स्विच है, इसको ऐसे दबाओगे ये क्लोज़ हो जाएगा। तो उसके बाद दो एंडों की ज़रूरत होगी, इन दोनों पुश बटनों को, इनसे एक रिवर्स काम करेगा एक फॉरवर्ड काम करेगा। तो दो हमें मैग्नेटिक कनेक्टर की ज़रूरत होगी और एक हमें फ्यूज़ की ज़रूरत होगी, एक लगा हुआ है फ्यूज़, और एक हमें ओवरलोड की ज़रूरत होगी। ओवरलोड का काम क्या होगा, अगर आपकी मोटर ओवरलोड हो रही है, एम्पेयर ज़्यादा ले रही है, तो ये इसको ट्रिप कर देगी। ये यहाँ जो NC पॉइंट हैं दोनों, इनसे आगे सप्लाई नहीं जाएगी, ये मैग्नेटिक कनेक्टर आपके ऑन नहीं होंगे। तो आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ, ये मैंने कनेक्शन किए हुए हैं मेन लाइन के, तो मैं आपको ये भी समझा देता हूँ ये मैंने कैसे किए हैं। ये जो ये वाली वायर, रेड वायर, इन दोनों को मैंने आपस में लूप किया हुआ है, इन दोनों मैग्नेटिक कनेक्टर को, और नीचे से इसको इसके साथ लूप किया हुआ है, इसको इसके साथ लूप किया हुआ है, इसको इसके साथ लूप किया है। एक वायर आपने नीचे से चेंज करनी होगी, सिर्फ एक वायर, चाहे आप ऊपर से करें या चाहे आप नीचे से करें, लेकिन एक वायर, एक फेस आपको चेंज करके लगाना होगा रिवर्स और फॉरवर्ड में। तो चलो मैं शुरू करता हूँ। ये देखें ये न्यूट्रल है, पहले हम न्यूट्रल सारे हम कॉमन कर देते हैं इसके। तो ये देखें ये कॉइल का A1 लिखा हुआ है, इन दोनों को हम कॉमन कर देते हैं। इसको इसके साथ हम कॉमन कर देते हैं, ये वाला लगा देते हैं इधर। इन दोनों को कॉइल को अब न्यूट्रल मिल गया। अब आगे हम क्या करेंगे कि एक बार ये लेंगे, ये यहाँ जो फ्यूज़ लगा हुआ है, इस फ्यूज़ से हम लेंगे वायर को, ये NC पॉइंट है, इसमें देंगे हम। NC के 2 नंबर पॉइंट से हम लेंगे वायर को, लेके NC में देंगे। ये 95 लिखा हुआ है, 95, इसमें देंगे हम। फिर एक यहाँ से लेंगे 96 से, तो ये इन हो गए, हम 3 नंबर में देंगे। 3 नंबर में एक और तार हम लूप करेंगे इन दोनों स्विचों को कॉमन करने के लिए। ये स्विच और ये स्विच दोनों कॉमन हो गए। ये दोनों कॉमन हो गए। एक बार हम ये लेंगे,
ये 4 नंबर से वायर हम लेंगे एक, तो इस स्टार्टर के एनसी में देंगे। एनसी के नीचे वाले पॉइंट से लेंगे हम एक वायर, जो साथ वाला कनेक्टर है इसके A2 में देंगे। आगे हम ये दूसरे वाले पॉइंट से हम लेंगे 4 नंबर से, इस वाले एनसी पॉइंट में हम 21 नंबर में देंगे। बाईस नंबर से हम उठाएंगे वायर को, इस कॉइल के A2 में देंगे। ये आपका कंप्लीट हो गया। अब हम एक वायर ये 95 से जंपर करेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर कोई फॉल्ट आ जाता है मोटर में तो वो आपको बाहर एक लाइट लग जाएगी, उस लाइट से आपको पता चल जाएगा कि ये हमारा रिले में फॉल्ट है। यहाँ से लगी नहीं है, ये इसको सही करके लगा देते हैं। ये वाली लाइट जो है, ये वाली लाइट 97 से हम लेंगे, एक इसमें लगा देंगे और एक हम इधर न्यूट्रल में दे देंगे। ये हमारा कंट्रोल पूरा तैयार हो गया। अब मैं आपको इसको चेक करके बताता हूँ क्या हमारा कंट्रोल सही बना। ये एक वायर हमने इसको लगा दी, ये जो वायर है ये फ्यूज़ में आ रही है, ये दूसरी जो वायर है ये न्यूट्रल आ रही है। ये देखिए, ये इसमें लगा दी। अब हम इसको सप्लाई दे देते हैं। ये आपका ये वाला ऑन हो गया, रिवर्स वाला, इसके साथ ये ऑन होगा। इन दोनों बट इसको दबाएंगे, इसको बेशक दबाते जाएं, ये ऑन नहीं होगा जब तक ये उठेगा नहीं, क्योंकि इसकी ये होल्डिंग हुई हुई है। ये देखें, ये एनसी पॉइंट से हमने इसकी होल्डिंग की हुई है। अगर आपको समझ नहीं आती, इसकी जो एक वायर है ये वाली है, ये वाली है, ये हमने फॉरवर्ड के एनसी से उठा के तो इसके कॉइल में दे दी, ये होल्डिंग होगा। देखें, ये अब इसको दबाते जाएं, ये ऑन नहीं होगा। अगर इन दोनों को आप दबाएंगे तो जो पहले दबेगा वही ऑन होगा, एक ही ऑन होगा एक तरफ। तो देखें, एक ही ऑन हुआ, जो पहले कॉइल को खींच लिया वही ऑन होगा। इसको छोड़ दें, अब ये ऑन हो गया। देखें, इसको मैंने दबा के रखा हुआ है, अब वो दूसरा ऑन नहीं होगा। ये देखें, ये ऑन हो गया, अब ये वाला ऑन नहीं होगा।
दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट्स, सब्सक्राइब करना और साथ दिए गए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करना, क्योंकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। शुक्रिया।